Hello guys, welcome to a vlog after so long. It's been a hot minute since I last vlogged, but the thing is ki mere paas kuch bhi, wow that is so wide, mere paas kuch vlog karne ke liye nahi tha and I was just simply not in the right headspace to vlog. I don't just want to make vlogs because I have to, I need something to vlog about and finally मेरे पास वो reason आ गया है. मैंने actually अपने Instagram broadcast पर already post कर दिया है that Arsh is here, Arsh is in India and अभी मैंने लनेज का lip balm लगाया because my lips are so dry. Anyway, so Arsh is here in India and मुझे इतने टाइम से आर्श का है आप कनाडा जा रहे हो कि नहीं ये वो एंड मैंने डिस्क्लोज नहीं किया था ये फॉर ऑब्वियस रीजंस बिकॉज यू नो आई डोंट वांट टू जिंक्स इट. एवर सिंस कोरिया हैपेंड, लाइक कोरिया डिडंट हैपन एक्चुअली, यू नेवर नो विद फ्लाइट्स एंड दिस एंड दैट कब क्या कैंसिल हो जाना किसी को पता नहीं होता. So yeah, I did not tell anyone that Arsh is coming here, but I always said that hopefully we'll meet soon. Hopefully we'll meet soon because that is all I was thinking about, that if everything goes well, Arsh will come to India in December and then we will be reunited and I'm so happy that he's here. I really can't imagine kitna bura uska jet lag hoga because Canada and India mein itna zyada time difference hai, so you know he's going through it right now. But today we are meeting because usko kaam hai and usko mall wagera jana. Arsh ke jaane se pehle he was my mall buddy, you guys know कि मैं हर दूसरे दिन मॉल जाती थी एंड उसके साथ टाइम पास करती थी वहाँ पे. सो आई मिस्ड हिम अ लॉट, आई मिस्ड आर मॉल रन्स, आर कॉफी रन्स एंड ऑल ऑफ दैट. सो या आई वाज लाइक फॉर श्योर आई एम कमिंग विद यू. नाउ आई एम गोइंग टू यूज दिस हुडा ब्यूटी का, व्हाट इज दिस कॉल्ड, ब्लश स्टिक. इट्स इन द शेड रिबेल रेड, चीकी टिंट. I was saying that I did not have a reason to vlog, that is why I did not vlog. You guys have missed Arsh more than I have, to be honest. The amount of questions that I got about him every single day, ki Arsh kab aa raha hai, kab mil rahe ho, we miss you guys. To be honest, that made me feel really good. Arsh really left an impression on you guys, which is funny to me because he doesn't really talk much in my vlogs. Like, he's not the kind of person who will come and talk a lot or do this or do that. He's just there being himself, which I really appreciate. I never want him to like change or give me content or whatever, like that's not what we do. It's just like him existing next to me, but you guys really like that. You guys like that fact about him ki he's just like very supportive, he's there and he makes his little jokes, and that's what you missed. So it made me feel really good. I'm using this Nykaa lip pencil in the shade Chocolate Boy. I really really like this. So yeah, so I hope you guys enjoy this reunion vlog. I got this new perfume. This is from Mason Alhambra. इसी same company का वो perfume था Kismet. So they make a lot of dupes and stuff. So this is apparently a dupe for the Lancome perfume. I don't know which one. मैं यहाँ पे नाम डाल दूंगी एंड मुझे वो बहुत टाइम से चाहिए बिकॉज इट्स स्मेल्स रियली गुड, बट इट्स फॉर लाइक 11,000 एंड आई कुड नॉट ब्रिंग माई सेल्फ टू स्पेंड दैट काइंड ऑफ मनी. सो आई सर्च फॉर ड्यूब्स एंड आई गॉट दिस ड्यूब. दिस इज फॉर ओनली लाइक 1200, 1400, like very very cheap in comparison. Everyone said that this is like a bang on dupe, you know. So मैंने जब इसको try किया, wait, where is my necklace? I thought कि ये गिर गया. This is a bang on dupe for real and it's so much cheaper, so I don't really have to buy that 11,000 का bottle. So I am so happy because this will last me a long time and I will reorder Kismet when I'm done with like my Versace perfume because I want to finish something before I buy something else. That is how I've been doing things off late and it is helping me to actually use up the products that I have. Mummy, are you happy Arsh is here? Yeah, very happy seeing you after so long. Wow, मम्मी के लिए गिफ्ट. थैंक यू बेटू, बट क्या जरूरत थी यार अभी. क्यों? आरियाना ग्रांडे. ये आरियाना ग्रांडे का परफ्यूम सेट है. माय गॉड, आर यू किडिंग मी? डू यू लाइक इट? डू यू लाइक माय टेबल? यस, यू डिड नॉट हैव दिस टेबल, राइट? हाँ, नहीं पहले ये इधर ही तो था. नहीं, इसको इधर किया मैंने बस. पहले ये ठीक है, मैं तुम्हें गैस लाइट कर रही थी. आई जस्ट वांटेड टू सी इफ यू रिमेम्बर और नॉट.
Have you seen this? Yes. पहले बताओ कि तुम्हें कैसा लग रहा है इंडिया वापस आकर? मुझे तो काफी अभी realize नहीं हो रहा. I feel foggy because I'm sleepy all the time. Did you sleep कल? No, I slept. Today, this afternoon. Yeah, you do look tired. इसको साफ करना है. तुम क्या कर रहे हो? Did you miss India? Yeah. Guys, I'll show you a sneak peek of what I got. I got a backpack. I had my kalu tikki yesterday. So good. हाँ ये अंकिता लेके आई थी. इसको ऐसे shake करो. अरे ऐसे नहीं सीधा करके shake करो. Cute है ना? ये 7 मिनट से क्यों चल रहा है? ओके बाय बाय, आई विल सी यू एट द मॉल. वी आर हैविंग एन आर्ग्यूमेंट बिकॉज उसको चिलीज जाना है, मुझे नहीं जाना. सो यहाँ पर न्यू मैकडोनल्ड्स खुला है. आई एम जस्ट लाइक एक बर्गर खा लेते हैं. तुमने तो कल भी खाया है. तो मैकडोनल्ड्स में तो हमेशा ही होती है. आई डोंट रियली लाइक मैकडोनल्ड्स ईदर, बट आई डोंट वॉन्ट टू गो टू चिलीज. नैंडोज भी जा सकते हैं. कार्तिक आर्यन, वो पता नहीं है. कार्तिक आर्यन मील क्या होता है? दिस इज माइन चिकन मैकरेल. क्यों ये नहीं मिलता क्या? नहीं, वहाँ पे क्या मिलता है फिर? चिकन मैक जूनियर चिकन मैक चिकन. ओह द गुड स्टफ. इनकी इन्होंने पैटी इतनी छोटी सी कर दिया, देखो बैडली तय. Getting my ears pierced. यहाँ पे मेरे को ना इसके थोड़ा सा ऊपर चाहिए. चलो देखते. कौन से वाले से करते हैं? ऊपर वाला गोल्ड है, बाकी नीचे वाले आप या जो भी लेना. जो भी मैं देखो वैसे अभी देख रहे हैं. मेरे हिसाब से ना यहाँ होना चाहिए. नहीं ये तो बहुत ऊपर है. मैं चाहती हूँ कि वो ऐसे रो में लगे एक साथ. जैसे इधर देखो बटर माला लगी. इनका दूसरा थोड़ा नीचे है. हो गया बस. दूसरा भी करा दो साथ में. नहीं नहीं अभी एक ही. Y'all, I literally made the most impulsive decision to get this piercing. मुझे बहुत टाइम से मन था ना. And I sleep ऐसे on my tummy. सो आई वॉज लाइक कि मैं यहाँ पे भी करा लूँगी, यहाँ पे भी करा लूँगी तो बहुत दर्द होगा, फिर मैं सो नहीं पाऊँगी. सो अभी मैंने यहाँ पे कराया है, फिर मैं बाद में यहाँ पे करा लूँगी. देन आई बी सॉर्टेड. यू आर नॉट सीरियस. ये ले लो. ये वाले क्या है? ये वाला अच्छा है. ये थोड़ा ऐसे रनिंग शॉर्ट्स टाइप के है ना, ये ज़्यादा कम्फर्टेबल है. पर वाइट. वी आर एट H&M मेन सेक्शन. पर मैंने मेन सेक्शन से ये शॉर्ट्स उठाए हैं क्योंकि मुझे लग रहा है मुझे फिट आ जाएगा. एंड दे लुक वेरी कम्फी. ओ माई गॉड, लुक एट दिस शर्ट आर्च. नो एक्चुअली यू कैन विद द ब्लैक ट्राउजर्स. एपिक. The next day. You guys, I have not started this vlog properly, but it's been 2 days since I met Arsh. एंड उसके बाद ये पियर्सिंग वगैरह हील हो रही थी. अब तो काफ़ी हद तक हील हो चुकी है, तो मैं सोच रही हूँ इस वीक जाके ये दोनों भी करा लूँ. क्या कहते हो? बट एनीवे, आज मैं डेंटिस्ट के वहाँ पे गई थी बिकॉज आई एम गेटिंग माई टीथ फिक्स्ड. आई मीन इतना कुछ है नहीं, बट या आई विल जस्ट टॉक अबाउट इट लेटर. बट गॉट दैट डन. नाउ आई एम हियर विद निधि. अभी एक्चुअली वी आर वर्किंग ऑन समथिंग, सो दैट इज़ व्हाई आई एम हियर, सो दैट वी कैन थोड़ा ऐसे प्रोग्रेस हो जाए उस काम में. एंड या दिस इज़ वॉट आई एम वेयरिंग. आई नो दिस इज लाइक सच एन एब्रप्ट स्टार्ट ऑफ लाइक स्टार्ट नहीं कंटिन्यूएशन, बट आई वॉन्टेड टू स्टार्ट इट सो दैट आई डोंट फॉरगेट टू व्लॉग द रेस्ट ऑफ द डे. अभी मुझे कुछ खाना है, मुझे बहुत भूख लग रही है.
मेरे ना टीथ अभी क्लीन वगैरह हुए हैं, पॉलिश हुए हैं मेरे दांत अभी, और ये सब तो काफ़ी अच्छा फील हो रहा है। एंड मैंने ऐसे पूरा ड्रूल करी थी, मेरा पूरा मेकअप निकल गया। बट यार आई एम फीलिंग वेरी हॉट, इतना गर्म है यार, मैं पहाड़ों की ठंड के हिसाब से कपड़े पहन के आई हूँ। गाइस सो निधि ने, मैं मतलब दो दिन से यहीं पर खाना खा रही हूँ क्योंकि हमें शूट करना है। सो अभी मैं खा रही हूँ दाल चावल एंड कौन सी सब्जी, गाजर मटर की सब्जी। मैं यूजुअली नहीं खाती, पर आज मैंने कुछ नहीं बनाया। अच्छा किसने बनाया है? चावल आशु ने। चावल तो उनकी ड्यूटी। और दाल और सब्जी मैं। थैंक यू बॉन एपर्टी। पता मैं मटन नहीं खाती वैसे। आपको पसंद है यार मटर तो सब्जी ना, चाट चाट जैसी है मतलब। इट्स वेरी स्वीट एंड स्पाइसी और तहरी में ओ माय गॉड। निधि कुछ बोल रही थी, सो आई सुनो गॉड से। कितनी प्यारी लग रही है तुम्हारी जैकेट का कलर तुम्हारे फेस पे रिफ्लेक्ट हो रहा है, सो यू आर लुकिंग लाइक अ पिंकी पिंकी। ग्लो कर रही है लाइक वो विंटर लुक जो होता है ना, आई लाइक पिंकी विंटर लुक, हल्के से चीक्स पिंक, लिप्स पिंक, सो वो सारा कुछ रिफ्लेक्ट हो रहा है। पेन चीक का कलर है ये तो डेस्टिनी बाय कफ्स एंड लैशेस का ही है। एंड अभी हमने फिल्म किया है कुछ बहुत एक्साइटिंग, अभी मैं बता नहीं सकती, बट ये प्रोफेशनल पूरा सेटअप है and you guys will see it very very soon. This is in the works since the past 5 years, so yeah, we took our sweet time to do this. Yes. By the way, mera ho gaya abhi ye sab and main abhi ja rahi hu Arsh ke ghar, fir Arsh ke ghar se main apne ghar jaungi, fir hum mummy ko leke ja rahe hai hospital because my mom is not well. I told you na unke kamar mein lag gayi hai, so my mom is not well, so we are going to take her to the hospital. I'm not going to vlog there. And jab main wapas ghar se aa jaungi, I will sit down and I will just summarize everything because I feel like I have not really sat down and talked to you guys. कुछ ना कुछ होते गया and for some reason ना मैं ऐसे ही vlog नहीं डाल सकती, like I really have to talk to them and I have to explain everything and I have to like conclude it, otherwise I feel like कि कुछ incomplete रह गया। सो या हाँ ऋतिक सारी आवाज अभी कर, सारी आवाज कर तू अभी, तुम यहाँ पे बर्तन भी मारने शुरू कर दो, एक काम करो। Okay, I'll see you guys in a bit. हेलो गाइस, ओके सो लास्ट आई व्लॉग्ड विद निधि, बट उसके पहले आर्श एंड आई रीयूनाइटेड। यू गाइस सॉ द व्लॉग, आई गॉट माय ईयर्स पियर्स्ड, मतलब एक ही ईयर पियर्स कराई है मैंने, सो दिस इज द वन दैट आई गॉट पियर्स्ड अपने राइट साइड में। सो यहाँ पे मुझे बस एक ही पियर्सिंग करानी थी, सो मैंने यहाँ पे ये करा ली एंड देन यहाँ पे आई एम प्लानिंग टू गेट लाइक टू, सो इसके ऊपर एक एंड देन इसके ऊपर एक, सो टोटल आई विल हैव 3, 4, 5 ईयर पियर्सिंग्स। नाउ मैंने इधर एक इसलिए कराई, एक वो ट्रायल के लिए मैंने गन से कराई थी, बिकॉज मैंने जितनी बार गन से पियर्सिंग कराई है उतनी बार मुझे इन्फेक्शन हुआ है एंड उतनी ही बार वो हील होने में बहुत टाइम लगा है। सो या द सेम थिंग इज हैपनिंग विद दिस पियर्सिंग एज वेल। इट्स बिन लाइक अबाउट लाइक अ वीक सिंस आई गॉट माई लास्ट, अबाउट अ वीक, लाइक 5 days तो हो गए हैं एंड दिस ear still hurts. She said कोई दर्द नहीं होगा ये वो एंड आई न्यू ऑल ऑफ दैट इज बुलशिट, बट लाइक इसमें काफ़ी मुझे पेन हो रहा है एक्चुअली में। वो तो वो लोग बोलते हैं सो दैट यू नो यू आर नॉट अफ्रेड एंड यू जस्ट गेट इट डन, एटलीस्ट दिस ईयर इज पेन फ्री एंड आई कैन स्लीप प्रॉपरली, क्योंकि इस कान पर तो मैं ऐसे सो भी नहीं पा रही हूँ बिकॉज मुझे काफ़ी पेन हो रहा है एंड ऑनेस्टली माई पेन थ्रेशोल्ड इज प्रिटी हाई। ऑनेस्टली आई कांट इवन टच इट विदाउट लाइक फ्लिंचिंग अ लिटल बिकॉज इट डज हर्ट, बट इसको थोड़ा ऐसे गोल गोल घुमाने के लिए बोला था तो मैं वो कर रही हूँ। आई एम अप्लाइंग न्यूस्प्रिन एंड दे गेव मी अ सोल्यूशन, सो मैं उसको भी लगा रही हूँ सो दैट वो इन्फेक्ट ना हो जाए बिकॉज दैट विल बी अ नाइटमेयर। एंड आई हैव जस्ट बिन स्पेंडिंग सम क्वालिटी टाइम विद आर्श। एक्चुअली उसका काफ़ी हेक्टिक सीन चल रहा है, उसको डेंटिस्ट के पास जाना था, उसका रूट कैनाल हुआ है एंड वैसे भी ये एंड ऑफ द ईयर वाला जो टाइम है ना, ये थोड़ा ऐसे मैं ना थोड़ा ढील दे देती हूँ अपने आप को एंड आई एम नॉट लाइक क्रेजीली डूइंग एनीथिंग। द पास्ट कपल ऑफ मंथ्स हैव बीन सो हेक्टिक, आई विल टॉक अबाउट दैट मोर इन माई रैप अप वीडियो एंड आई विल गिव यू मोर डिटेल्स बिकॉज देयर इज जस्ट सो मच आई हैव टू से। यू गाइस सॉ मी विद निधि राइट, एंड निधि एंड आई वेंट वर्किंग ऑन समथिंग फॉर सो लॉन्ग, आई मीन वी स्टार्टेड टॉकिंग अबाउट इट 5 years अगो, लाइक लिटरली इन 2018 राइट वेन वी स्टार्टेड आवर चैनल, लाइक अराउंड दैट टाइम। एंड तब से हम ऐसे हवा में बात कर रहे थे, बट फाइनली इस साल जाके लाइक कमिंग न्यू ईयर में वी आर लाइक लेट्स जस्ट डू इट, लाइक लेट्स टेक दैट लीप ऑफ फेथ एंड डू इट फॉर आर ओन
like fulfillment. You guys will know more very very soon. I'm sorry I'm leaving you on a cliffhanger, but karna padta hai. Honestly, this vlog is just like a bunch of clips together, and I know I did not talk much, and I feel very weird when I don't talk to you guys and I don't sit and I explain things to you guys and over explain things. If I don't do it, I feel weird watching my video again. I'm just like ki maine kuch explain hi nahi kiya. So I hope that it makes sense. Now I remember I told you guys I'll show you the bags that I got from Coach. Okay, let me show you guys. This is the first bag that I got. It's a very tiny bag. This is what it looks like. And this is the Coach Nolita. Yeah, Nolita 19. And mujhe iska color bahut acha laga. It has this dark brown canvas and upar ye chota sa hi bas ek sling hai. Honestly, this has more space than I expected it to have. I got a wallet. This is what it looks like. Can you see anything? Nahi, you can't see anything. So this is a very small wallet, and this is what I needed क्योंकि मेरे पास ना बहुत ही big big wallets है and वो बहुत heavy हो जाते हैं यार. तो ये मैंने ले लिया. इसमें मेरे cards है, मेरा दो तीन ऐसी चीज़ें, and then बीच में ये pocket है to keep some cash, and it does fit everything for now, so I'll be using this. एक और कोच का स्लिंग बैग है जो मुझे अभी मिल नहीं रहा. आई डोंट नो वेयर आई केप्ट इट, सो आई विल शो यू गाइस इन सम अदर वीडियो. नाउ प्लीज रिमेंबर दैट आई डिड नॉट बाय ऑल ऑफ दिस इन वन गो. आई हैव बॉट इट इन द पास्ट लाइक 2 इयर्स. आई गॉट दिस बैकपैक. इट्स ऑल ब्लैक विद गोल्ड डिटेलिंग. बॉटल रख सकते हो इसमें. लाइक दिस इज वन ऑफ द बेस्ट कंस्ट्रक्टेड बैकपैक्स दैट आई हैव. दिस इज द ओनली प्रॉपर बैकपैक आई हैव फॉर ट्रैवलिंग. मैं जब भी ट्रैवल करती हूँ आई ऑलवेज ऑलवेज वॉन्ट टू कैरी अ बैकपैक, बट आई डोंट हैव अ प्रॉपर बैकपैक. या तो वो मेरे लिए बहुत बड़ा है या तो वो लैपटॉप बैग्स है, एंड आई कैन ऑल्सो कीप लाइक वट एवर आई नीड बेसिकली, बिकॉज स्लिंग बैग्स आर ऑनेस्टली यूजलेस वेन यू आर ट्रैवलिंग. दे डोंट फिट अ लॉट ऑफ थिंग्स. एंड स्लिंग ऐसे टाइप का स्लिंग बैग्स तो तब भी ठीक है, मतलब इसमें काफ़ी सामान आ जाता है, बट अगेन आई कॉन्ट कैरी माई कैमरा एंड स्टफ इन दोज. सो दिस इज द लास्ट बैग दैट आई गॉट. कमिंग ईयर आई विल नॉट बाय एनी बैग्स दैट आई हैव डिसाइडेड. बहुत हो गया, अब इनको ही यूज़ करूंगी. एंड या दैट इज अबाउट इट. थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस व्लॉग. एंड ये एंड में तो पता नहीं इसे हॉल टाइप का ही हो गया, बट आई हैड टू शो यू गाइज ऑल ऑफ दीज थिंग्स बिकॉज स्टोरीज वगैरह पर ना ढंग से आप बता नहीं सकते कि ये कैसा वो कैसा, क्योंकि मुझे वैसे भी इतनी बोलने की आदत हो गई है अब कि स्टोरीज वन मिनट की, और ज़्यादा बोल दिया तो फिर मैं ओवरथिंक करने लग जाती हूँ. सो आई थिंक कि वीडियो में बात करना इज़ लाइक माई कम्फर्ट जोन. आई होप दैट यू गाइज डोंट माइंड. एंड दैट इज़ इट फॉर दिस वीडियो. आई विल सी यू गाइज वंस मोर बिफोर द ईयर एंड्स. आई जस्ट होप आई कैन गेट दैट वीडियो अप. एंड थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग. आई कॉन्ट बिलीव सेकेंड लास्ट वीडियो ऑफ दिस ईयर. थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो. एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब बिफोर यू लीव. ऑल माई सोशल मीडियाज विल बी लिंक्ड इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स बिलो. एंड आई विल सी यू गाइज इन माई नेक्स्ट वन. बाय बाय.